अबे निकल जा। अबे ये तो बहुत पुराना हो गया। चिंटू इसको नया कर दो वरना मेरी दादी मुझे नहीं छोड़ेगी। राजू तू चिंता मत कर, मैं इसे ठीक करने की कोशिश करता हूँ। घुन पिन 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 घुन पिन। ये देख राजू हो गया पहला जैसा। अबे चिंटू ये तो अभी चिकना भी नहीं हुआ, तूने मेरी मेहनत पर पानी फेर दिया। ये ले, ये देख राजू इसके अंदर पूरी लकड़ी खराब हुई पड़ी है। बता अब मैं क्या करूं? चिंटू बात तो तेरी सही है, लेकिन मेरी दादी मुझे अब नहीं छोड़ेगी। राजू मैं तुझे तेरी दादी से बचा लूंगा। राजू मैं तेरे लिए एक नया चकला बना दूंगा। दोस्तों तुम लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो।